तो गाइज आज मैं अनबॉक्स करने वाला हूँ K9 वायरलेस माइक, जो कि मुझे सिर्फ 350 में मिला है। अब देखते हैं कि इतनी कम कीमत में इसकी साउंड क्वालिटी कैसी मिलती है। तो चलो सबसे पहले इसका बॉक्स खोल कर देखते हैं कि इसके अंदर क्या क्या निकलता है। तो बॉक्स के अंदर हमें सबसे पहले मिलती है टाइप सी चार्जिंग केबल, जिससे माइक को चार्ज किया जाता है। और इसके बाद हमें मिलते हैं 2 वायरलेस माइक और साथ में मिलता है रिसीवर, जिसे हमें सीधा अपने फोन में लगाना होता है। जैसे ही हम रिसीवर को फोन में लगाते हैं माइक ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाता है। तो अब बारी आती है इसकी साउंड क्वालिटी टेस्ट करने की। अगर इसकी साउंड अच्छी निकली तो ये बजट क्रिएटर के लिए बेस्ट माइक है। देखने में तो काफी ठीक है, लेकिन कमेंट करके बताना कि इसकी आवाज कैसी आ रही है।